एक बुजुर्ग नाना और तोता खेत में खुदाई कर रहे थे। तभी एक अजीब बच्चा आता है और नाना का मजाक उड़ाता है। खुदाई में नाना को एक चमकता मटका मिलता है जिसमें एक जादुई जामुन का पौधा उग रहा होता है। नाना उसे घर लाकर लगाते हैं और कुछ ही दिनों में वह पौधा एक बड़ा फलदार पेड़ बन जाता है। नाना बहुत खुश होते हैं, लेकिन अचानक वही अजीब बच्चा लौटता है और गुस्से में पेड़ को आग लगा देता है। पेड़ राख हो जाता है। और फिर भी किसी ने वीडियो लाइक सब्सक्राइब